भोपाल में महर्षि विश्व शांति आंदोलन के बैनर तले बटुकों का व्रतबंध ब्रह्मचारी डॉक्टर गिरीश की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। आचार्य डॉक्टर नीलम त्रिपाठी के चिरंजीव बीटेक कर रहे हैरम त्रिपाठी एवं कक्षा 12वीं के छात्र श्रीरंग त्रिपाठी का यज्ञोपवीत संस्कार भी संपन्न हुआ। वातानुकूलित सभा कक्ष में पूजन एवं अनुष्ठान संपन्न हुआ एवं शताधिक लोगों ने यज्ञ में सहभागिता कर भोजन प्रसाद प्राप्त किया। इस अवसर पर वी.आर. खरे आर्या, नंद कुमार, ममता भट्टाचार्य आदि अनेक महानुभाव उपस्थित थे एवं बटुकों को अनेक उपहार देकर सनातन धर्म के प्रति प्रेरित किया। कार्यक्रम महर्षि विद्या मंदिर रतनपुर के महर्षि मंगलम भवन में संपन्न हुआ।